हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल इलेक्ट्रॉनिक्स वर्क पे, जो कि आज को जो एक फिर से नए एक वीडियो लाए हुए हैं हम लोग RX 100 के ऊपर। जो कि चलिए हम लोग देखते हैं RX 100 में क्या चीज़ का नॉइज़ आ रहा है। आप लोग थोड़ा हम लोग कमेंट सेक्शन में जाके ज़रूर बताएं क्या चीज़ का नॉइज़ है। तब पर भी मैं आप लोग को ये वीडियो आप लोग देख के ही समझ जाएंगे क्या चीज़ का वीडियो के नॉइज़ है। तब पर भी मैंने पहले बता दिया, आपका भी बाइक में यदि ऐसा RX 100 पे नॉइज़ है तो आप लोग ज़रूर से ज़रूर इसको काम करवा लीजिए। चलिए आप लोग मैं स्टार्ट करके दिखाता हूँ ये क्या चीज़ का नॉइज़ है। चलिए आप लोग गैस कीजिए, ठीक है। या क्रैंक का हो सकता है या ब्लॉक पिस्टन का हो सकता है, ठीक है। अभी यूट्यूब पे तो काफ़ी सारा वीडियो बन चुका है, ठीक है। तो चलिए आप लोग को वीडियो बिना देरी नहीं करते हुए फटाफट स्टार्ट करते हैं। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, जो कि आपका भाई फिर एक से एक बेहतर वीडियो आप लोग चैनल पे ला सकते हैं, ठीक है ना। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये रहा, देखें। देख रहे होंगे क्या चीज़ का नॉइज़ है। थोड़ा RPM इनका बढ़ा देते हैं। आप लोग देख के समझ गए होंगे क्या चीज़ का नॉइज़ है। चलिए वीडियो को फटाफट स्टार्ट करते हैं। जो कि पहले से हम लोग इसमें ब्लॉक पिस्टन यहाँ पे हम लोग ला के पहले से रेडी किए हुए हैं। जो कि ये हमारे पास ब्लॉक पिस्टन है जो इसमें लाइनिंग नहीं आया हुआ है, जो कि हम लोग इसको इंस्टॉल करने वाले हैं इस पे, ठीक है। ये हमारा जो है G2 सीरीज का है, ठीक है ना। तो ये भी हमारा जो ब्लॉक पिस्टन है ये भी हमारा यामाहा का ओरिजिनल है, ठीक है। तो मैंने इसको कहीं से जुगाड़ किया था स्क्रैप से, तो ये भी G2 का ही है। चलिए इसको हम लोग इंस्टॉल करते हैं। इंस्टॉल करने के बाद देखते हैं क्या ये दोबारा जैसा साउंड था वैसा आ रहा है या नहीं आ रहा। चलिए फटाफट इसको टाइमलेस पे लगा देते हैं। हेड भी उतर चुका है, ठीक है। हेड उतर चुका है। अभी हेड खोलने के लिए क्या क्या करना पड़ेगा, हम लोग को ये कार्बोरेटर फ्लेंज खोलना पड़ेगा, जो कि हम लोग इसको ढीला कर चुके हैं। तो उसको भी साइलेंसर बैंड पाइप है, बैंड पाइप को भी ढीला करना पड़ेगा। सबसे पहले इसको खोलना पड़ेगा, तो ही जाके ये खुलेगा। खुल के थोड़ा बाहर आया करेंगे, बाहर करने के बाद उसके बाद हेड ऊपर कर देंगे, ठीक है। तो चलिए इसको खोलते हैं, वीडियो पे ज़रूर बने रहिए, ठीक है। हाँ, आप लोग को और एक इन्फॉर्मेशन मैं देना चाहता हूँ, जो कि मैं तो आप लोगों को पहले बता चुका हूँ RX 100 से कितना मुझे प्यार है, लगाव है मेरा बहुत ही। तो आप लोग चैनल का ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है ना। एक RX 100 रीइंस्टॉल के ऊपर पूरा वीडियो आने वाला है बहुत ही जल्द, आप लोग देखना चाहेंगे। चलिए दिखाता हूँ। ये देखिए, ये है पूरा RX 100, इसको पूरा ओरिजिनल लुक होने वाला है, ठीक है। ये मैंने मतलब परचेस कर लिया हुआ है, ठीक है। तो ये पूरा इंस्टॉल होने वाला है। इस बाइक का पूरा एकदम कैफ़े रेसर जैसा बना, स्क्रैम्बलर लुक जैसा पूरा बनाया गया है। तो वो इसमें और एक मेन जानकारी आप लोग को बोल दूँ, ये 1986 मॉडल बाइक है, ठीक है। ये मेड इन जापान का है। आप लोग दिखा देता हूँ कहाँ है मेड इन जापान। देखिए यहाँ पे लिखा होगा, अच्छे से देखिए क्या लिखा हुआ है, मेड इन जापान, ठीक है। बहुत ही जल्द इसका वीडियो आने वाला है, पूरा रीइंस्टॉलेशन होने वाला है, ठीक है। पूरा ओरिजिनल लुक होगा, जो इसका RC बुक पे है वही ओरिजिनल होने वाला। प्लीज़ चैनल को जल्दी फटाफट आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, तो आप लोग को बहुत जल्द इसका भी वीडियो आने वाला है, ठीक है। अभी काम स्टार्ट नहीं हुआ, इस बाइक का होने के बाद इसको पूरा हम लोग खोलेंगे, वीडियो शूट होगा, तो आप लोग भी बने रहिए। आप लोग बोलिए अच्छा लग रहा है या नहीं लग रहा है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। देख लीजिए क्या करके रखा है बाइक पर। बहुत जल्द वीडियो आने वाला है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। गाइस एक ट्विस्ट आ गया इसमें, जानते हैं क्या हुआ। मैंने सोचा था ये ओरिजिनली है, लेकिन ये फर्स्ट बोर किया हुआ है। ये इसका लास्ट स्टेज चल रहा है, जो कि आवाज़ उड़ गया, जो मेरा गाड़ी में आवाज़ था,
ठीक है, लास्ट स्टेज है। मतलब ये देख रहे होंगे 0 पॉइंट है, मतलब ये देखिए 0.3 है, मतलब ये लास्ट बोरिंग है। मतलब 3 नंबर हो चुका है, इसके बाद लास्ट बोरिंग, उसके बाद और बोर नहीं होगा, उसको फेंकना पड़ेगा। ठीक है, ये देखिए ये 0.01 है, मतलब ये फर्स्ट बोर हुआ है। ठीक है, तो जो कि ये चलेगा। और एक बात देखिए, ये वाला चलेगा कैसे, नियर नहीं चलेगा। देखिए ये वाला जो हमारा है, जो हमारे बाइक पे जो लगा हुआ था RX पे, ये वाला थर्ड बोरिंग है। ठीक है, ये देखिए इसका पिस्टन है। ठीक है, और ये पिस्टन मैं इसमें डालूंगा, ये पिस्टन इसमें डालूंगा, देखिए कितना फ़र्क आएगा, जो कि इसमें फर्स्ट बोरिंग है। ठीक है, प्ले देखिए कितना रहेगा, देखिए कितना प्ले है ना, कितना प्ले। और ये मैं इसमें डालूंगा तो ये घुसने वाला है नहीं, ये देखिए घुसेगा ही नहीं, ये घुस जा रहा है, इसमें पूरा प्ले है। मतलब ये फर्स्ट किया हुआ है जो कि इसमें घुस जा रहा है, और जो कि ये थर्ड है जो कि इसलिए, मतलब इसका होल बड़ा है, इसका होल छोटा है, जो कि छोटा वाला में ये घुस नहीं रहा है, छोटा वाला बड़ा में घुस जा रहा है, यही फंडा है। तो मैं इस जगह पे फ्लॉप हो गया, जो कि मैंने सोचा था ये पूरा ओरिजिनली सेटअप, लेकिन नहीं, मैं गलत हो गया। चलिए कोई बात नहीं, जो आवाज़ करता था वो आवाज़ से मर जाएगा, आप लोगों को देखने के लिए तो मिलेगा। जो इसका वीडियो प्रॉपर्ली यूट्यूब पे नहीं है, खाली रील्स एंड शॉर्ट बना के डाला गया। तो चलिए फटाफट बिना देरी नहीं किए फटाफट इसको बैठाते हैं, इस पर विराजमान करते हैं और इसको करते हटाते हैं। चलिए वीडियो पे बने रहिए आप लोग। ये थोड़ा सीज हो गया, इसको थोड़ा मैं पॉलिश कर दूंगा। गाइस देखिए हेड पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब स्टार्ट करते हैं। साइलेंसर लगाएंगे, लेकिन दूसरा साइलेंसर लगाएंगे, चेम्बर लगाएंगे इस पर जो ऑर्डर दिए थे। देखिए स्टार्ट होता है कि नहीं। देखिए दोस्तों स्टार्ट तो हो चुका है, लेकिन साउंड समझ में नहीं आ रहा है। चलिए फटाफट मेन साइलेंसर है उसको फटाफट लगाते हैं, लगाने के बाद देखते हैं क्या साउंड है। गाइस देख रहे होंगे तो मैंने इसका ब्लॉक एंड पिस्टन चेंज कर दिए हैं। तो जो कि आप पहले जो साउंड था, अभी जो साउंड आप लोगों को पूरा पता चल गया होगा, श्योर कंफर्म होंगे कि एक्चुअली आवाज़ क्या चीज़ का था। ठीक है, मेरे क्रैंक का कोई आवाज़ नहीं है, जितना कंपनी की तरफ से जितना प्ले रहता है, तो चलते चलते थोड़ा सा प्ले बढ़ जाता है। ठीक है ना, तो अभी मैंने लगा दिया इस पर। अभी जो है साउंड आप लोग का सामने ही है।
साउंड देख रहे होंगे। देख रहे होंगे कितना स्मोक है। देख रहे होंगे दोस्तों, मेरा काम तो पूरा कंप्लीट सक्सेस हो गया होगा मेरा। ठीक है, मैं सोच रहा था इसके क्रैंक के शायद नॉइज़ आया होगा, लेकिन नहीं, लेकिन ये ब्लॉक पिस्टन का नॉइज़ था। ठीक है, जो कि प्रॉपर्ली मैंने चेंज कर दिया। तो ये रहा हमारा ब्लॉक पिस्टन पुराना वाला। ठीक है, जो कि ब्लॉक पिस्टन था हमारा पुराना वाला। आप लोग तो इसमें देख के समझ गए होंगे प्रॉब्लम क्या था। ये एकदम पूरा लास्ट बोर किया हुआ है, ये अब कोई फ़ायदा नहीं है बोर करवा के भी। ठीक है, बेकार, लास्ट बोर होने वाला है ही नहीं, इसका पूरा ख़त्म हो जाए, इसको फेंक देना पड़ेगा। ठीक है ना, तो मैंने कहीं से तो जुगाड़ करके मैंने इसको लगा दिया। अब मेरा काम चलने वाला है, तो अभी पूरा चलेगा। जो नॉइज़ था उतना गिर कर वो नॉइज़ नहीं है। और एक बात आप लोग को मैं बता रहा हूँ, आप लोग भी बाइक का यदि ऐसा नॉइज़ है तो फटाफट आप लोग करवा लीजिए। ठीक है, बहुत ही अच्छा होगा, करवा लीजिए तो इंजन का साउंड अच्छा बहुत ही आ जाएगा पहले से। ठीक है ना, तो वीडियो आप लोगों को अच्छे लगे तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। उसके बाद फिर अगले वीडियो पे हम लोग मिलते हैं, RX 100 का रीइंस्टॉल लेके आते हैं। ठीक है, तो पहले देख लिए होंगे मेरा RX 100 आप लोगों को मैं दिखाई दिया होगा, बहुत ही जल्द आने वाला है रीइंस्टॉल का। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।